हेलो डिजाइनर्स, मेरा नाम है सत्यम और अगर आप भी भूले भटके मेरे इस यूट्यूब चैनल पे आए हो तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आज की वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि टाइपराइटर का टाइपो इफेक्ट आप कैसे बहुत ही आराम से बना सकते हो। और आज हम जो सॉफ्टवेयर यूज करने वाले हैं उसका नाम है आफ्टर इफेक्ट। ऑल राइट, और हमारा वीडियो का आउटपुट कुछ इस हद तक दिखेगा। ऑल राइट, यहाँ हम आफ्टर इफेक्ट में आ चुके हैं और यहाँ पे हम न्यू कॉम्पोजिशन सबसे पहले बनाएंगे। इस कॉम्पोजिशन का नाम मैं रखना हूँ टाइपो। ऑल राइट, हमारा जब कॉम्पोजिशन रेडी हो गया है तो मैं इसमें एक वीडियो के फुटेज को इंपोर्ट करूंगा। ओके, तो मैंने ये किसी फ्री स्टॉक साइट से इसको डाउनलोड किया हुआ है। एक सेकेंड, अभी ये रेंडर ले रहा है। ऑल राइट, रेंडर हो गई, आ चुका है। जैसे कि आप देख सकते हैं ये एक रिवर है। ऑल राइट, ऊपर से भी हम टेक्स्ट टूल को लेके यहाँ पे हम टाइप कर देंगे रिवर। ओके, तो रिवर का जो भी यहाँ पे लेंथ है मैं थोड़ा सा बड़ा कर देता हूँ। और यहाँ पे आप जो भी चाहे अपने अकॉर्डिंग सिलेक्ट कर सकते हैं, आपको जो भी है। पॉपिंस मेरा फेवरेट फॉन्ट है। ऑल राइट, तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा इसको जो भी मेरे को ठीक लग रहा है, इसका साइज रेगुलर, थीन, लार्ज, एक्स्ट्रा बोल्ड, सेमी बोल्ड, आपको अपने अकॉर्डिंग रखना है। ओके, तो सिलेक्ट करने के बाद आपको क्या काम करना है, आप मेरे स्टेप को फॉलो करना है। अभी सबसे पहले हम रिवर वाले जो भी टेक्स्ट था उसको सिलेक्ट करेंगे, फिर अप्लाई एनिमेशन प्रीसेट पे क्लिक करेंगे। ऑल राइट, तो ये प्रीसेट जो भी है मैं आपको दे दूंगा लिंक, आप डाउनलोड कर लेना है या फिर आप मुझे इंस्टा पे जरूर मैसेज करना, मैं आपको ये मेरा प्रीसेट आपको दे दूंगा। ऑल राइट, तो इस प्रीसेट को मैंने डेस्कटॉप पे सेव करके रखा था, तो वहां से मैं इस प्रीसेट को लोड ले लिया हूँ। और ये अगर आपका प्रीसेट अप्लाई करने के बाद भी काम नहीं कर रहा है टाइपो, तो आप यहाँ पे एक बार प्रोजेक्ट सेटिंग में आना और यहाँ पे लास्ट में आप देखोगे ना एक्सप्रेशन लिखा है, तो यहाँ पे जावा स्क्रिप्ट से हटा के ना लेगेसी स्क्रिप्ट पे रखना है हमको। उसके बाद हमारा ये पूरा टाइपो अप्लाई हो चुका है बहुत ही इजीली तरीके से। आप यहाँ पे कुछ भी लिख सकते हैं, आपको जो जी चाहे आप वो लिख के आप यहाँ पे टाइपो वो कर सकते हैं। साथ ही साथ आप यहाँ पे कितना जल्दी लिख के आना चाहिए वो भी कंट्रोल कर सकते हैं। और इसका जो भी ये लास्ट वाला बोलते हैं ना, उसका डंडी जो है टाइप करने होने वाला, वो कितना तेज ब्लिंक करेगा उसको भी कंट्रोल कर सकते हैं। तो कंप्लीटली आपके ऊपर, आप इसको कैसे रखना चाहते हैं। तो ये था आज के लिए दोस्तों टाइपराइटर का इफेक्ट, जो कि आप बहुत ही इजीली एक क्लिक पे एक प्रीसेट अप्लाई किए सीधा का सीधा लग जाएगा। अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम होती है तो आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं इंस्टाग्राम पे। जरूरी नहीं कि आप मुझे फॉलो करें, आप मुझे बस नॉर्मली मैसेज भी करोगे ना तो भी मैं आपको रिप्लाई कर ही दूंगा। अगर आपको कुछ भी दिक्कत आए तो प्लीज़ मुझे याद कीजिएगा, या फिर इस वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं, तो भी हम कुछ ना कुछ हल निकाल लेंगे अगर आपको कुछ भी दिक्कत आया तो। जैसे कि यहाँ पे मैं कुछ भी लिख दिया अपने अकॉर्डिंग, जय श्री राम वगैरह जो जी चाहे वो लिख दो आप। तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा अभी इसके साइज को कम कर दूंगा क्योंकि स्क्रीन के बाहर जा रहा है। और आप देख सकते हैं ये अपने आप पूरा एनिमेशन अपने आप ले लिया जय श्री राम का। ऑल राइट यार, साउंड इफेक्ट लगाना भूलना मत, क्योंकि साउंड इफेक्ट से ही जान आता है टाइपो में।